मद पीथिले गड़िबनी गाड़ी दुर्घटनारू रक्षा करिब सॉफ्टवेयर। एणिकी मद पीथिले आउ गाड़ी गड़िबनी आउ जदि आपण गाड़ी रे बसी सीट बेल्ट बांधि नथिबे तेबे मध्य आपणक गाड़ीर इंजिन स्टार्ट हेबो नाही। एभली एक सॉफ्टवेयर विकसित करिसंती हरियाणा भिवानीर इंजीनियर छात्र मोहित कुमार। दिनकु दिन सड़क दुर्घटना भली मामला बढ़ी बढ़ी चली आउ अधिकांश दुर्घटना मद्यपान करी गाड़ी चलाइबा कारणरू ही घटुछि। आउ एहाकु दृष्टि रखी एक स्वतंत्र सॉफ्टवेयर विकसित करिसंती मोहित। गाड़ीर आगरे लागिबो ए स्वतंत्र डिवाइस जहाकु कि अल्कोहल डिटेक्शन सिस्टम बोली कुहा जाउछि। जदि आपणक रक्तरे 0.08% रु अधिक अल्कोहल रहिथिबो तेबे आपणक गाड़ी स्टार्ट हेबो नाही। तेबे आसंतु एबे जानिबा केमिति काम करिवो ए सेंसर। जेतेबेले आपण गाड़ी रे बसिबे निश्वास नेबा क्षणी आपणक मुहर कणिका सामनारे लागिथिबा सिस्टम रो ओडोमीटर को चली जिवो। सेथिरे लागिथिबा सेंसर आपणक शरीर रे केते मात्रा रे अल्कोहल रहिछि ताहा डिटेक्ट करिवो। आउ जदि आपणक रक्त रे 0.08% रु अधिक अल्कोहल रहिथिबो तेबे आपणक गाड़ी स्टार्ट हेबो नाही। तेबे केवल ड्राइवर सीट पई ही ए डिवाइस काम करिवो। कोरोना काल के अंदर मैंने एक ऐसा सॉफ्टवेयर तैयार किया है जिससे कभी एक्सीडेंट नहीं होगा। अगर हम जानबूझकर भी एक्सीडेंट करना चाहेंगे तब भी हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट नहीं होगा। ये काम करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के बेस के ऊपर। इस सॉफ्टवेयर के अंदर ऐसे ऐसे फीचर्स हैं जैसे हम सीट बेल्ट नहीं लगाते। आजकल आपने देखा होगा कि हमारी गाड़ी के अंदर जब तक हम सीट बेल्ट नहीं लगाएंगे हमारी गाड़ी बीप करती है। लेकिन इस सॉफ्टवेयर के अंदर ऐसा होगा अब जब तक आप सीट बेल्ट नहीं लगाओगे आपकी गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी, आपकी गाड़ी का इंजन स्टार्ट नहीं होगा। जैसा कि सेकंड पॉइंट आपने देखा है, इसके अंदर आपने देखा होगा कि हम अल्कोहल ड्रिंक करके गाड़ी ड्राइव करते हैं, लेकिन ये एक सड़क हादसा का एक बहुत ज़्यादा इससे सड़क हादसे होती हैं। इसको रोकने के लिए हमने क्या किया, अल्कोहल डिटेक्शन सिस्टम लगा है इसके अंदर। इसमें क्या होगा 0.08% का जो गवर्नमेंट परमिटेड रेट होता है, अगर आपकी उससे ज़्यादा अल्कोहलिक वैल्यू है ब्लड कंसंट्रेशन के अंदर तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, आपकी गाड़ी का इंजन स्टार्ट नहीं होगा। ये काम करेगा जैसे आप ड्राइवर सीट पे बैठोगे, उस ड्राइवर सीट के ऊपर जो भी सांस लेगा बैठ के तो उसकी जो पार्टिकल्स होंगे वो पार्टिकल्स सामने ओडोमीटर पे जाएंगे। वहाँ पे इंफ्रारेड रे सेंसर्स लगे होंगे हमारे, वो डिटेक्ट करके बताएगा आपकी अल्कोहलिक वैल्यू कितनी है। अगर आपकी अल्कोहलिक वैल्यू 0.08% से ज़्यादा होगी तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। और ये सिर्फ काम करेगा जो ड्राइवर सीट के ऊपर जो बैठेगा। मोहित का कहवा अनुसार यह एमिति एक सॉफ्टवेयर जहाँ गाड़ी रे लागिले केबे दुर्घटना हेबो नाही। एपरि कि आपण जदि जानि सुनी मध्य दुर्घटना घटाइबाकू चेष्टा करिवे हेले भी दुर्घटना हेबो नाही। ए सॉफ्टवेयर रे एमिति एक फीचर्स रहिछि जहाँ फल रे जेउ पर्यंत आपण सीट बेल्ट बांधि नथिबे सेते पर्यंत आपणक गाड़ीर इंजिन स्टार्ट हेबो नाही। मोहित को ए नियारा प्रयास निश्चित भावे दुर्घटना रोकिबारे सहायक हेबो। ब्यूरो रिपोर्ट, कनक न्यूज।